नमस्कार प्रिय दोस्तों, आप सभी हमारे व्यूवर्स, हमारे सब्सक्राइबर भाइयों का हम अपने चैनल के ऊपर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सब जानेंगे MI ब्लूटूथ नेक बैंड के अंदर अगर लो साउंड आती है, उसके स्पीकर के अंदर अगर साउंड प्रॉपर नहीं आ रही है, कम साउंड आने लग गई है, तो ये प्रॉब्लम हम कैसे ठीक करेंगे। दोस्तों, अगर इस वीडियो को आपने कंप्लीट देख लिया तो आप इस प्रॉब्लम को 100% सही करना सीख जाएंगे। आपके पास चाहे किसी भी कंपनी की ब्लूटूथ नेक बैंड हो, आपके पास अगर इस तरह की कोई दिक्कत आती है कि उसके अंदर जो स्पीकर है उसके अंदर लो साउंड आती है, कम साउंड आती है, तो आप इस वीडियो को देख के अपनी किसी भी नेक बैंड को घर पर भी रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप ये नेक बैंड देख रहे हैं, हमारे पास एक कस्टमर हमारे लेके आए हैं जो कि हमको इसके अंदर लो साउंड की प्रॉब्लम बता रहे हैं। इसकी आप फिजिकल कंडीशन देख सकते हैं। दोस्तों, हो सकता है कस्टमर ने इसको घर पर खोलने की कोशिश करी हो या मार्केट में भी कहीं पे उन्होंने दिखाने की कोशिश की हो, लेकिन दोस्तों इसमें प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो पाई है। जब तक हमें किसी भी प्रॉब्लम का कंप्लीट सॉल्यूशन पता नहीं होगा कि प्रॉब्लम हमारी आती कहाँ से है, तो दोस्तों तुक्के से कोई भी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है। और हमको अगर उस प्रॉब्लम के बारे में 100% पता है कि कैसे इस स्टेप टू स्टेप हम इस प्रॉब्लम को ठीक करेंगे, तभी हम वो प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप ये मॉडल देख रहे हैं, MI का हमारे पास ब्लूटूथ नेक बैंड है। इसके अंदर जो रिसीवर के अंदर साउंड बिल्कुल कम आती है। तो दोस्तों, इसकी जो मेन PCB वाला हिस्सा है वो खोलने की बजाय हमको इस हिस्से पे काम करना है। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारे पास जो इसका स्पीकर वाला जो हिस्सा है, इस पे हमको काम करना है। दोस्तों, ये प्रॉब्लम अगर देखा जाए तो बिल्कुल छोटी है, लेकिन अगर हमको प्रॉपर पता नहीं हो तो हम इस प्रॉब्लम को ठीक नहीं कर पाते हैं। दोस्तों, जो आप स्पीकर देख रहे हैं, इन स्पीकर्स के आगे जैसा आप देखेंगे दोस्तों, एक ये जो मेटल की जाली लगी होती है, ठीक है, इसके अंदर जो आप छिद्र देख रहे हैं बिल्कुल छोटे छोटे होते हैं। और दोस्तों, इसके छिद्रों के अंदर कोई भी डस्ट या कोई भी कार्बन अगर जम जाता है तो दोस्तों हमारी आवाज़ के अंदर पहले के बीच हमको धीरे धीरे आवाज़ कम सुनाई देने लग जाती है। तो दोस्तों, आप इसको कैसे ठीक करेंगे वीडियो में हम आपको कंप्लीट बताएंगे, और वीडियो आप कंप्लीट देखना। हम वीडियो में जो भी आपको ट्रिक्स बताते हैं, अगर वो आप आजमाएंगे प्रॉपर तरीके से, तो आप अपने किसी भी नेक बैंड को घर पर ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना फ्रेंड्स, और अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हैं, नए हैं, तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करना। दोस्तों, इस तरह के हम टेक्निकल ट्रिक्स वाले वीडियो हमारे चैनल पर हमेशा लाते रहते हैं। दोस्तों, आपके पास अगर कोई भी क्लीनिंग सॉल्यूशन है, जैसे कि थिनर हुआ, आइसोप्रोपाइल हुआ, फाल्कॉन 530 हुआ या ग्लू रिमूवर, ठीक है, आप इनमें से कोई भी केमिकल यूज कर सकते हैं। आपको क्या करना है, एक ब्रश की सहायता से इसकी जो आप ये जाली देख रहे हैं, इनको आपको क्लीन करना है, और आप किसी भी ब्लोवर के द्वारा या हॉट गन के द्वारा आप इसको हल्का हल्का सुखा लें, ठीक है। दोस्तों, ये काम करने के बाद आप नेक बैंड चेक करेंगे, आपको आवाज़ में 100% इम्प्रूव दिखेगा। और अगर ये स्टेप करने के बाद भी अगर आपके नेक बैंड के अंदर आवाज़ सही नहीं हुई है, तो हम आपको नेक्स्ट स्टेप भी बताएंगे आप इसको कैसे ठीक करेंगे। तो फ्रेंड्स, उसके लिए आप वीडियो कंप्लीट देखें, और वीडियो आप कहीं से भी स्किप ना करें। अगर आप वीडियो स्किप कर देते हैं तो जो हम ट्रिक्स बताते हैं बीच बीच में, वो आप जान नहीं पाते, और दोस्तों प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने में आपको दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, हम आपको बता दें, ये जो हम 8 से 10 मिनट की वीडियो आपको देखने के लिए बोलते हैं, दोस्तों इस वीडियो को बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है। तो आप वीडियो को देखने में ज़रा भी लापरवाही ना बरतें, वीडियो आप कंप्लीट देखा करें, क्योंकि कंप्लीट देखेंगे तो इससे आपका ही फ़ायदा होने वाला है, ठीक है। अभी आप देख रहे हैं, हम फाल्कॉन 530 के द्वारा हम आपको स्प्रे करके जो इसका कार्बन ने डस्ट है उसको साफ़ करने का तरीका दिखा रहे हैं। दोस्तों, इस तरीके से सेम वही प्रोसेस है जैसे आप थिनर्स या आइसोप्रोपाइल लगा के साफ़ करते हैं, ठीक है। अभी हम आपको खाली जो ये जाली लगी हुई है, इसमें मेटल की बाहर की साइड है, हम इनको साफ़ करके ही आपको दिखा रहे हैं। इसके आगे हम नेक्स्ट स्टेप भी आपको बताएंगे। वीडियो कंप्लीट देखेंगे तो आप कंप्लीट जानेंगे कि किस तरीके से हमने इस प्रॉब्लम को ईजिली ठीक किया है, और ये प्रोसेस अपना के आप अपना किसी भी नेक बैंड घर पर भी ठीक कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। दोस्तों, आप देख रहे हैं, हमने इसको साफ़ करने के बाद हीट गन के द्वारा जो हमारा SMD है, इसके द्वारा हल्का हल्का इसको केमिकल को हमने सुखा लिया है ताकि जालियाँ क्लियर हो जाएं, ठीक है। दोस्तों, नेक बैंड आजकल सभी लोगों के पास होती है, और जो प्रॉब्लम आपको बता रहे हैं कि इसके अंदर लो साउंड हम कैसे ठीक करेंगे। दोस्तों, अगर साउंड बिल्कुल नहीं आती है तो अलग प्रोसेस होगा, एक साइड आवाज़ नहीं आती है तो अलग प्रोसेस होगा, आवाज़ फटी आती है तो अलग प्रोसेस होगा। लेकिन हम आपको इस वीडियो में बता रहे हैं कि आवाज़ अगर कम आती है, बिल्कुल कम आने लगी है, तो कैसे ठीक करेंगे। दोस्तों, हम अब नेक्स्ट स्टेप अपनाने जा रहे हैं। आपको इस तरह का कोई भी ओपनर, ठीक है,
कोई भी आगे से नुकीला ओपनर ले लेना है और जो आप ये मेटल की जो जाली देख रहे हैं इनको आपको बाहर की साइड निकाल लेना है। अगर आपकी आवाज़ इम्प्रूव क्लीनिंग करने के बाद भी अगर आपकी आवाज़ क्लियर नहीं हो पाई है तो दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं मेटल की जाली, आप इसको एक साइड से इस तरीके से बाहर निकाल लीजिए। मेटल की जाली के बिल्कुल साथ में आपको एक कॉटन की जाली भी दोस्तों मिलती है, ठीक है। ये सब हमारे वॉइस क्लियरिटी के काम में आते हैं दोस्तों। जो एक्स्ट्रा नॉइज़ होती है वो हमारी इनके द्वारा फिल्टर होती है और हमको आवाज़ काफ़ी अच्छे तरीके से सुनाई देती है दोस्तों। ये जो आप देख रहे हैं इसमें दो पार्टीशन है, एक तो मेटल की जाली और एक कॉटन की, ठीक है। आपको अब क्या करना है दोस्तों, ये मेटल की जाली भी आपको बाहर निकाल के अच्छे तरीके से अपने किसी भी क्लीनिंग सॉल्यूशन के द्वारा आपको क्लीन कर लेना है, ठीक है। ब्रश की सहायता से आप इजीली क्लीन कर लीजिए इसको, ठीक है। एक एक होल आपको क्लियर दिखे तब तक आपको क्लीन करना है, ठीक है। और जो आप ये रबड़ का जो आप ये कॉटन का जो आप ये स्पंज देख रहे हैं दोस्तों, इसके आगे भी आप देख सकते हैं डस्ट लगी हुई है, इसको भी आप क्लीन कीजिए, ठीक है। ये दोनों चीज़ क्लीन करने के बाद दोस्तों अगर आपकी लो साउंड वाली प्रॉब्लम है तो ये प्रॉब्लम आपकी 100% सोल्व हो जाएगी। और आप कमेंट ज़रूर करना दोस्तों, अगर हमारे किसी भी भाई का ये वीडियो देखने के बाद अगर उनका नेक बैंड ठीक हो जाता है तो आप कमेंट करके हमको ज़रूर बताइए दोस्तों। आपके कमेंट करने से हमारा हौसला बढ़ेगा। वीडियो को लाइक भी ज़रूर करना, आपके एक एक लाइक से दोस्तों हमको वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए उपयोगी नॉलेजफुल बढ़िया बढ़िया वीडियो हमेशा लाते रहते हैं दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों हम जाली साफ़ करने के बाद में हमारे पास जो फोल्डर का जो ब्लैक पेस्ट होता है, फोल्डर जो हम पेस्टिंग करते हैं उसका हमारे पास ये मॉडल है T7000 ब्लैक पेस्ट है। इसको आप क्या करना है, चारों तरफ बॉडी पे हल्का हल्का लगा देंगे और जो जाली है उसको ईजिली फिटिंग कर देंगे दोस्तों। ये जो ब्लैक पेस्ट लगाने के बाद में आपको कम से कम इसको 15 से 20 मिनट सूखने देना है आराम से, ताकि ये हिले नहीं, अपनी जगह पे सेट हो जाएगा। देख सकते हैं आप वीडियो में हमने आपको ये वीडियो दोस्तों बिल्कुल क्लियर तरीके से बताई है। हम हमारे व्यूवर्स के लिए कुछ भी नहीं छुपाते हैं वीडियो में। हमारा वीडियो बनाने का मेन मकसद यही है कि जो हमारे सब्सक्राइबर भाई है, हमारे व्यूवर्स भाई है, हमारे चैनल पर जो भी कोई व्यूवर्स नए आते हैं उन सभी को हमारे इस वीडियो के द्वारा कुछ ना कुछ फ़ायदा मिले। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है, वीडियो से आपको कुछ भी सीखने को मिला है, तो आप हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करना। एक बार आप सभी से फिर से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस तरह के टेक्निकल वीडियो देखना चाहते हैं, आपको टेक्निकल वीडियो में इंटरेस्ट है, तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इस तरीके के रिपेयर सॉल्यूशन टेक्निकल ट्रिक्स, ठीक है, हम अपने चैनल पर हमेशा लाते रहेंगे दोस्तों। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। हमारे वीडियो में अगर आप कुछ भी इम्प्रूवमेंट चाहते हैं दोस्तों वो भी आप कमेंट करके बताना, ठीक है। जैसा आपने देखा दोस्तों हमने इसको ठीक करने के बाद प्रॉपर तरीके से पैक कर दिया, फिटिंग कर दिया है। तो आशा करते हैं आप सभी को हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों। मिलते हैं आप सभी से एक और नई वीडियो में। धन्यवाद।